स्टोरी टाइम एक खूबसूरत सुबह छोटे जज़ीरे के स्कूल में नन्नी कछुआ और बत्तख का पहला दिन था दोनों बहुत खुश थे लेकिन थोड़े घबराए हुए भी थे क्योंकि ये उनके लिए नया तजर्बा था कछुआ अपनी छोटी सी टांगों के साथ धीरे धीरे स्कूल की तरफ जा रहा था जबकि बत्तख अपनी तेज रफ्तार से इसके साथ दौड़ रही थी आज हम दोनों को स्कूल में क्या कुछ सीखने को मिलेगा बत्तख ने खुशी से पूछा पता नहीं लेकिन मैं खुश हूं कि तुम मेरे साथ हो कछुआ ने जवाब दिया जब वो स्कूल पहुंचे तो उस्ताद एक दानासी बली ने उन्हें खुश आमदीद कहा आज का पहला दिन है और हम सबको एक दूसरे से दोस्ती करना सीखना है बली ने मुस्करा कर कहा सब बच्चे क्लास में बैठ गए और उस्ताद ने एक दिलचस्प कहानी सुनानी शुरू की कछुआ और बत्तख ध्यान से सुन रहे थे और दोनों ने मिलकर बहुत सी सवालत भी किए कछुआ ने कहा उस्ताद जी अब की कहानी बहुत दिलचस्प थी क्या हम इस पर कुछ लिख सकते हैं जरूर कछुआ उस्ताद बली ने कहा तुम दोनों अपनी तखयल से कुछ लिख सकते हो इस दिन कछुआ और बत्तख ने मिलकर एक खूबसूरत कहानी लिखी जिसमें वो दोनों एक साथ एक झेल में खेलते हैं और नई दोस्तियां बनाते हैं स्कूल का दिन बहुत तेज गुजर गया और आखिरकार जब वो स्कूल से वापस जा रहे थे बत्तख ने कहा आज का दिन बहुत मजेदार था मुझे लगता है कि स्कूल जाना एक अच्छा तजर्बा है हाँ और हमने बहुत कुछ सीखा भी कछुआ खुश होकर बोला दोनों घर वापस गए और अपने नए सीखे हुए सब कुहे और दोस्तों के बारे में बातें करते हुए खुश थे